आज मु नहीं आसी चटपटा खट्टा रेसिपी जहाँ गरम भात सांगे खाइबा बहुत भल लगे। तो से बैगण सारू आ गोटे मूला थे आमती काटिक रखीदे सारूरे लाल मरिया को भाजिक एमती काढ़ी आणुची कड़े पानी देके लुण हल्दी देके फुटिया ढके देती एपरिया देके सीझापी रखीदे। एपटे मु मसला रेडी करी गोटे चामच सोरिष लंका को बाटिक रखीदे गोटे कप दही गोटे चामच बेसन देके एमती फेंटी कर रखीदे। एपटे परिवा सीझीगला एमती काढ़ी आणुची कड़े तेल दे दूसरी सोरिष मसला दे दूसरी ए टमाटर दे देछि अल्प लुण लंका गुंड दे देछि कंचा लंका करीपत्र देके सीझापी ढंगे देछि। तो ये सब गुड़िक सीझीगला ए परिया सीझेक रखी दे दूसरी दही की दे दूसरी तापर एथरे परिवा सीझा पानी की दे दूसरी अल्प पानी दे दूसरी अल्प लुण दे दूसरी टिके पानी या करुँची जहाँद्वारा खाइबा भल लगे। तापर यादे मुझे तड़का देवी सोरिष तेल दे दूसरी फुटण सुखला लंका करीपत्र तापर दे दूसरी काश्मीरी लंका गुंड आपको या ढाली दूसरी। तो रेडी हो जाए मो खट्टा रेसिपी।